अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक आपको PSR वायरिंग किट तो कंप्रेसर का रनिंग कैपेसिटी से वायरिंग किट तो CSR। अब CSR का तो इसके ऊपर पोल को क्या भी लिखो नहीं, अब कौन सा CSR उसके CSR लिखो नहीं। अब नीचे का पोल स्टार्टिंग हो सा रनिंग हो सा मान ली, उसको ऐसे ऊपर से C समझो को एक पोल का को C को एक पोक देखो नीचे का 5.56 वो रनिंग समझो दोनों बाद यहाँ लिख लो CR को 5.6 बर CS 2.2 वो लिख डालो 2.2 को बाद रनिंग है स्टार्टिंग है 7.3 वो लिखो। लिखे बाद इसका हाई मीडियम लो होता LV हाई कहाँ है 7.3। अब मीडियम कहाँ है 5.6 मीडियम। मीडियम का नहीं लिखो 5.6 का नहीं वो मीडियम। अब लो को सा 2.2 लो ठीक है। अब बाजू का अब तुम समझ पड़े सर बोलता हूँ एक्चुअल से ये रनिंग है स्टार्टिंग है को हमें समझे सो एक्चुअल से वो हमें CR CS RS अब लिखे हैं नहीं बाजू का मीडियम क्लियर समझना है। इसमें CR लो हमें लो कौन सा है 2.2 वो रनिंग होगा CR CS को मीडियम हमें कौन सा है 5.6 है यस है। अब देखो RS है नीचे हाई करेक्ट होगा है ना वैसा से ये बाजू के अब करेक्ट मिनट से लिखता हूँ देखो। अब देखो हाँ इसमें मीडियम कौन सा मीडियम 5.6 लो कौन सा 2.2 CR हाई 7.3 ऐसा सिंपल वायरिंग है। कैसा डाउट है तो कमेंट करो, मैं कमेंट को जवाब देता हूँ। लाइक करो सब्सक्राइब कर लो।